काली शक्तियाँ, भूत, पिशाच, नेगेटिव एनर्जी, ये सब चीज़ें कुछ ऐसी हैं जो आप माने या ना माने, आप डिक्लाइन तो कंप्लीटली करते ही नहीं। क्योंकि कभी ना कभी किसी ना किसी सिचुएशन में आपने भी इन चीज़ों को फील किया ही होता है, और नहीं फील किया होता तो आपके इर्द गिर्द ऐसे लोग मौजूद जरूर होंगे जिन्होंने कि इन चीज़ों को, इन ताकतों को फील किया। पिछले कुछ समय में हालांकि जब से सोशल मीडिया का दौर बढ़ा है, तब से इन चीज़ों की, जो हम कहते हैं ना कि इनकी रियलिटी चेक क्या क्या कैसे करना है, किस तरीके से इन चीज़ों की तह तक पहुंचना है, उसके तरीके काफ़ी सारे ईजाद हुए हैं। लेकिन कई लोग ऑब्वियस सी बात है उसमें झूठ भी बोलते हैं, गलत चीज़ें ही बताते हैं। लेकिन उसके बावजूद भी देखिए ये सब चीज़ें कहीं ना कहीं हमारे बीच में मौजूद है। अगर आप वाइट एनर्जी, पॉजिटिव एनर्जी, या फिर यूं कहें भगवान को मानते हैं, तो फिर ये ब्लैक मैजिक, डार्क एनर्जी और डीमन, सेटन, राक्षस, ये सब चीज़ें भी कहीं ना कहीं हमारे बीच में है। मतलब अगर पॉजिटिव है तो नेगेटिव का तो होना ही है, ऐसा नहीं कि सिर्फ पॉजिटिव पॉजिटिव है, नहीं। दरअसल अगर हम समझने की बात करें तो दुनिया में कई सारी ऐसी चीजें हैं जिन्हें शापित करार दिया गया है। इनमें खिलौने भी शामिल हैं। जी हाँ, कई लोग इस बात को मानते नहीं हैं, लेकिन वाकई में खिलौनों को भी शापित में ही शामिल किया जाता है। इसी तर्ज पर स्कॉटलैंड की एक महिला ने गिफ्ट में मिली एक गुड़िया को लेकर कुछ बहुत ही चौंका देने वाले दावे किए। यवोन हाइट स्कॉटिश घोस्ट कंपनी के लिए काम करती हैं और आमतौर पर भूत से या नेगेटिव एनर्जी से जुड़ी चीजों से उनको ज्यादा कोई फर्क पड़ता नहीं। लेकिन उन्होंने ग्लासगो लाइव को बताया कि एक गुड़िया के आने के बाद से उनके घर में काफी अजीबोगरीब चीजें, या यूं कहूं डराने वाली चीजें हुई। एनाबेल तो आप सभी ने देखी ही होगी, और नहीं भी देखी होगी तो सुना होगा। एनाबेल में भी एक गुड़िया ही थी जो पूरा तांडव मचाती है। हालांकि वो एक फिक्शन थी, लेकिन कई लोगों के लिए वो एक रियलिटी है, और मूवीज में बताया भी गया है कि वो किन चीजों से प्रेरित है। तो युवान ने बताया कि ये गुड़िया उन्हें उनके घोस्ट हंटिंग ग्रुप में से किसी ने गिफ्ट करी, और जब से ये गुड़िया उनके घर आई, तब से घर का सामान अपने आप इधर उधर मिलता है या फिर टूटने फूटने की आवाजें आती रहती हैं। यवोन ने कहा कि अजीब घटनाओं की अति तो तब हो गई जब उसने डरावनी गुड़िया को पल के झपकाते हुए भी देख लिया। अब वो वाला नहीं कि बस उसने झुकाया पल के झपका रही, नहीं। उसने कहा कि उस रात मैं बेस रूम में बैठी थी और कुछ काम कर रही थी, तभी गुड़िया की झपकती पलकें देखकर मैं हैरान रह गई। यवोन ने कहा कि गुड़िया के घर आने के कुछ समय बाद से घर में टूटने फूटने की आवाजें तेजी में आने लगी। इससे मेरा कुत्ता और मेरे पति वाकई में परेशान थे। उन्होंने आगे कहा कि घर के फ्लोर पर किसी के तेज चलने की भी आवाजें आती। अचानक कुत्ता इस गुड़िया पर भौंकने लगता था, और वो इसको देखकर वाकई में कांप भी रहा था। कुत्ते वैसे भी माना जाता है कि नेगेटिव एनर्जी को या दूसरी शक्तियों को देख लेते हैं, उनकी भांप ले लेते हैं। यवोन ने बताया कि एक दिन मैंने देखा कि काफी ज्यादा भारी भरकम लैंप किसी ने लिविंग रूम के बीचों बीच रखा हुआ। ये घर के किसी मेंबर ने नहीं किया था। धीरे धीरे घर की ऐसी ही छोटी बड़ी चीजें अपने आप इधर उधर होने लगी, जिससे कि हम और ज्यादा परेशान हो गए, और ये चीजें अब एविडेंट भी थी और दिख रहा था कि कुछ गड़बड़ है। यवोन ने बताया कि ऐसी जब बहुत सारी घटनाएं हुई, तब उनके दोस्त डेविड ने एग्नेस नाम की गुड़िया को अपने घर ले जाने का फैसला किया। इसके बाद डेविड के साथ भी वही सब चीजें होने लगी। तो स्कॉटिश घोस्ट कंपनी एग्नेस को उसके अलौकिक शक्तियों की जांच करने के लिए एक पार्क में ले गई, और टिकटॉक और फेसबुक पर पूरे प्रोसेस की लाइव स्ट्रीमिंग करी। टीम ने एग्नेस की गर्दन के चारों ओर एक लाल बत्ती बांध दी, इस उम्मीद के साथ कि जो भी नेगेटिव एनर्जी इस पर हावी है उसका चेहरा दिखाई देगा। हालांकि ऐसा कुछ हुआ नहीं। इस पूरी प्रोसेस के दौरान यवोन और लाइव स्ट्रीम के कई दर्शकों ने गुड़िया को पल के झपकाते हुए देखने का दावा किया। यवोन ने कहा कि हमें नहीं लगता कि आत्मा बुरी है, वो बस शरारती है। हम उसके भूत से छुटकारा पाने की कोशिश करते रहेंगे। यवोन ने फिलहाल इसे डेविड से लेकर घर जाने की जगह उसको अपनी कार में डालकर रख दिया है। यवोन ने कहा है कि जब से वो बूट में है तब से वो शांत है। अब क्या होता है ये देखने के लिए मैं वापस घर उसको कभी हो सकता है लेकर आऊं। लेकिन हाँ, देखिए ये चीजें होती तो हैं, आप माने या ना माने, लेकिन हमारे बीच में जैसा कि मैंने आपको बताया, अगर पॉजिटिव एनर्जी है तो नेगेटिव एनर्जी भी 100% मौजूद है। क्या कहना है आप लोगों का, कमेंट करके जरूर बताइएगा।